mire me që bëhet pire, me bëhet që në bibi mire. Po që në bibi. Qore, je qore, je qore, je mu të qore. Li jo qore. Koi pja një gërta, Lioko, koi pja një gërta. Koi pja një gërta, Lioko. Lioko, koi pja një gërta, koi pja një gërta, Lioko, koi pja një gërta. Very good, now I have to go and wash my hands. A baby? Ije pucu, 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 pucu. Hey all you awesomely blossomely people out there, welcome back to my channel. My name is Nirupama and I hope you all are doing great. I got up 5 o'clock in the morning and let me just remind you guys that I am not a morning person. Now we are going to my mother-in-law's ancestral house. So abhi hum, and I don't know why my neighbor's dog is barking at me. I got 2 big dogs, just to remind you, still barking at me, never mind. So that's what we are doing. That we so abhi hum jahan ja rahe hain, it's my mother-in-law's nana ji's house, so we are going there. So and my husband told me that on the way there are a lot of places to see where we are planning to halt, so that's why I thought that, you know, let me just vlog, because I'm expecting to get a lot of good content for this video, for this vlog, and I'm planning to sleep when I'll be in the car. So if you guys are expecting that, you know, there will be some footage of the road, of the mountains, no, I will be sleeping nicely on the back seat. So yeah, stay tuned. Also, I wanted to go for a very natural day look, not like this sort of a winged smoky eyes, but as I said before, I am grumpy AF, so this is what the outcome is. So yeah. Oh my god, see what I just spotted. Oh my god, look at it. There's another one, it's doing nicely. Hey, what are you doing? You could do it. Hey, what are you doing? वो तो बैठा है। पार्टी कर रहा है? नहीं। Guys, I am in Bajnath Mandir. It's located in Kangra district and it's a beautiful temple. Matlab, just look at it. The sad part is that you cannot click pictures, you cannot take videos inside, otherwise it's a beautiful
टेम्पल. इन्होंने कुछ रेनोवेट नहीं किया है. इट्स एज इट इज हाउ इट वॉज बिल्ड इन 1200 AD. इट्स स्टिल द सेम एंड इट्स ब्यूटिफुल. मतलब आई कॉन्ट इवन डिस्क्राइब द वीडियो. द कैमरा कैन नॉट डू जस्टिस टू द ब्यूटी ऑफ दिस टेम्पल. इफ यू एवर कम टू दिस प्लेस, मेक श्योर यू कम. धर्मशाला से आ रहे हैं तो हम पालापुर से की साइड से यहाँ पे आए हैं. And it took us about 2 hours to reach this temple, but it's a beautiful place. And I'm gonna click a lot of pictures. Bahar se, of course, because inside it's not allowed. But make sure you do come. And ha, ye Shivji ka temple is just for information. Also, ye koi Aastha channel nahi hai. It's just that Himachal mein bahut sare sundar mandir hain. So I thought, why not to make the most of it when I'm here. So yeah, that's all. And yeah, it's beautiful. So guys, how do you like my chashmas? ये मैंने अपनी सासू माँ से चुराए हैं. Basically ये काफ़ी पुराने चश्मे हैं. ये कम से कम 20 साल पुराने चश्मे हैं. सो हाँ, तो गाड़ी में ऐसे रखे हुए थे लाइक कि मैं पहन के देखूँ. मैंने चला कि ओके एंड आई हैव प्लान्स कि मैं इसे चुरा लूँगी, इसे इस पर कब्जा कर लूँगी. We have finally reached our destination, that's why you can see it. Okay, now can you see that house? वो जो मकान है, it's like more than 150 years old. So ये घर मेरी mother-in-law के नाना जी ने बनाया था. So it's that old. I'm gonna show you something which my mother-in-law told me. Can you see that street? So इसके पीछे छोटी सी कहानी ये है कि she was telling us कि हम लोग यहाँ पैदल आते थे और जो मेन रोड है वहाँ से हमें यहाँ तक आने में काफ़ी टाइम लग गया. काफ़ी तो नहीं, बट देन इट्स लाइक 6 किलोमीटर्स, तो काफ़ी दूर है अगर पैदल चल के आओ. सो दे यूज़ टू वॉक टिल हियर एंड यहाँ आके वो रेस्ट करते थे. एंड आई आस्क मम्मी, जब आप इतनी दूर घर पे तो आ गए हो, लेकिन फिर आप यहाँ पे क्यों रेस्ट कर रहे हो? शी लाइक ही, क्योंकि यहाँ पे ठंडी हवा चलती है, यू नो, पेड़ के नीचे मज़ा, उसका मज़ा ही कुछ और होता है. सो या, सो दैट्स द स्मॉल स्टोरी बिहाइंड इट. एंड लेट्स गो. एंड वन मोर थिंग, नाउ आई एम गोना शो यू द ancestral house, because I feel that this house and you guys deserve a home tour. So let's go. Now as I told you guys that this house is really very old, so my mother-in-law just told me that yahan pe ek bahut bada sa gate hota tha, jo ki abhi nahi hai, kyunki of course बहुत पुराना घर है तो काफ़ी चीज़ें टूट फूट जाती हैं. तो चलो. People must be staying here. Now it is a storage. No, it's a kitchen, I feel, because no, the kitchen was behind there.
यहाँ की एक और फनी स्टोरी है. माई मदर इन लॉ वाज टेलिंग मी कि व्हेन दे वर रियली स्मॉल दे यूज्ड टू कम हियर. सो पप्पू मामा जो कि मेरे मदर इन लॉ की फैमिली सबसे बड़े बेटे हैं, सो बेचारे उनको ये लोग खेलते रहते थे और उनको बोलते थे चलो तुम पेंट करो. तो ये दे कैन सी द दरवाजा एंड जहाँ पे ग्रिल वगैरह लगी हुई है खिड़कियों पे. तो जो ग्रिल वगैरह यू कैन सी यहाँ पे बेचारे वो पेंट करते थे बैठ के, विच इज लाइक सो सैड. बट या एंड यहाँ पे आई थिंक दे आर रेनोवेटिंग इट बिकॉज काफी पुराना घर है और मिट्टी का बना हुआ है. ये तो दीवारें हैं ये मिट्टी की, ये चलो लेट्स गो टू द मेन हाउस. Okay, so this is the main house and I just saw myself into the mirror and I look like a panda. My eyes look like a panda eye. So yeah, never mind. And another thing, as you can see, this is I am seeing for the very first time. दीवार शीशा है आपका, दीवार के अंदर ही लगा दिया है. सो यार ये भी काफ़ी पुराना लग रहा है मुझे शीशा वैसे. बट एंड यू कैन सी द रूफ, इट्स ऑल वुडन लाइक हाउ इट यूज्ड टू बी इन द ओल्ड डेज. एंड द फ्लोरिंग इन्होंने ये चीज़ रेनोवेट करवाई क्योंकि ये मिट्टी की हुआ करती थी पहले, अगर उन्होंने थोड़ा चेंज करवा दिया है. And that's Jeannie. Hi, Jeannie. Hi, Jeannie. Isn't this so cute? Jeannie, बहुत प्यारी. Okay, Jeannie, हम थोड़े काम कर रहे हैं, हम दूसरे बाद में बात करते हैं, ठीक है? Okay, Jeannie. Okay, we'll be right back. Now, this is an old kitchen. तो पिछले साल ही बारिश के टाइम पे यहाँ पे ये किचन पूरा टूट गया. तो दिस इज टू बी द सिटिंग एरिया लाइक द डाइनिंग एरिया. सो मम्मी बता रही थी कि यहाँ पे बैठ के नाना जी स्टिक लेके बैठे थे और सब बच्चे यहाँ पे बैठे थे एंड दे यूज्ड टू हैव द डिनर. एंड इसके अंदर जाके जो था मेन किचन था, बट इट्स ऑल ब्रोकन इन साइड एंड उन्होंने अभी बांध के रखा. आई थिंक गेट जो ये दरवाजे में भी टूट चुके हैं. तो या ये इनका बड़ा सा गार्डन हुआ करता था. यहाँ पे दो दरवाजे, आई थिंक एक दरवाजा इधर था एक इधर था, पर अगेन ये टूट चुका है बारिश की वजह से. एंड ऊपर भी कमरे हैं, सो वी बी गोइंग देयर एज वेल. ओह, आई शो यू द रूम्स इनसाइड. यहाँ के कमरे बड़े ठंडे हैं, अगर वो रूम तो ठीक था बट यहाँ का तो ऐसे लग रहा था कि एयर कंडीशनिंग है यहाँ पे. तो सो दिस इज द रूम. एंड मम्मी वो सेली नहीं कि यहाँ पे दे यूज टू स्लीप जब छुट्टी में आते सब यहाँ पे गद्दा लगा के एंड देन दे यूज टू स्लीप टुगेदर. सो दिस इज वन रूम. देन यहाँ पे दिस इज अनदर रूम. पुराने बक्से, कितना पुराना बक्सा है. यू सी हाउ दैट. ओके, द क्लोजर इनसाइड, वी शुड नॉट ओपन इट. सो या इनफैक्ट माय दादी आल्सो हैज एंड दिस इज टू लाइक अगर मुझे कोई दे दे तो आई लव दिस पीस. इज़न्ट इट प्रिटी. मतलब ये पता है कितना पुराना है, ये आई थिंक 300 साल पुराना है. 300 साल ज्यादा तो नहीं बोल दिया, 300. हाँ, ये 300 साल पुराना होगा ये, ठीक है. अगर आपको बहुत नया लग रहा है बिकॉज इन्होंने पेंट कर रखा है, यू कैन सी दिस. ये उसी टाइम पे होता था. सो ये लॉक लगा रखा है इन्होंने, इस तरीके का सामान है इसके अंदर भी. सो बैड. सो या दिस इज द रूम एंड इट्स रियली रियली. एंड आई शो यू अनदर थिंग. कम, मोर पंख. मोर पंख क्यों रखते हैं हम घरों में, ताकि चिपकलियां ना आए, ऐसा मेरी मम्मी ने कहा था. ओके, तो इन्होंने यहाँ पर आप देख सकते हैं सपोर्ट के लिए ये लगा दिया है, बिकॉज ऐसा कि घर यहाँ देख सकते दीमकों ने खा लिया है यहाँ पर, ठीक है. सो इस वजह से जो ये लकड़ी ये जो कमज़ोर हो चुकी है, सो इट नीड्स सपोर्ट, एक पिलर की जरूरत पड़ती है. एंड देन दिस इज अनदर रूम. आई एम गोना स्विच ऑन द लाइट्स. सी द बल्ब, इट्स बल्ब आल्सो लुक्स वेरी एंटीक टू मी. एंड या सो यहाँ पे इन्होंने दो बैम्बू लगा दिए हैं सेम फॉर द सपोर्ट. सो या सो जो फ्लोरिंग में बताई थी एक्चुअल में ऐसे हुआ करती थी,
पर देन उन्होंने चेंज करवा दी विद द टाइम. ऑल्सो वन अमेजिंग फैक्ट, मतलब दिस इज लाइक ओके. सो यहाँ पे मेरी मदर इन लॉ वाज टेलिंग मी कि उनकी मम्मी की शादी हुई थी इस कमरे में, इस रूम में. सो विच इज सो कूल नाउ, इट्स लाइक फॉर देम इट्स लाइक यू नो टू रीलिव दोज मोमेंट्स एंड इट्स लाइक इट्स वंडरफुल. बट आई ऑनेस्टली फील लाइक यू नो काश मैं इनविजिबल हो जाती और आई कैन ट्रेवल बैक इन टाइम एंड कैन एक्चुअली सी हाउ थिंग्स वर. It's like very fascinating to me, but then I don't know. I hope that happens. If I get a power, so I will definitely want to travel back in time. Aye, dosto. Look at this tank. I'll open this also. इसमें भी खाने के लिए ये अंडे रखे हैं. हाँ, गेहूँ वगैरह है उसके अंदर. अंडे क्यों रखे हैं? चलो, निकाल दो सब. Oh my god. This looks like jail to me. सही में यार, seriously है ना? है ना? So, यहाँ पर हमने हमारे गांव में भी हम ऐसे करते हैं. हमारा गांव मतलब मेरा ससुराल दलियारा. So, हम लोग प्याज लहसुन और आलू का ऐसे बिछा देते ताकि वो सूख जाए, बिकॉज अगर आप उसको ऐसे करके रखोगे तो खराब हो जाएंगे बेसिकली. या दस का फंडा. ओह गॉड, दिस एक्चुअली लुक्स लाइक अ जेल टू मी, बट आई वुड लव टू स्टे हियर. ऐसी जेल मुझे पसंद है. Let's go inside. दरवाजा ना गिर जाए मेरे ऊपर. खजाना, कपड़ों का खजाना है यहाँ पे भी. ये कितनी, oh God, it's so heavy. इससे तो मतलब मेरे मसल्स आ जाएंगे if I do it 10 times in a day. ऐसी क्या है भाई इसके अंदर? होगा किसी का ना जिसके नाम पे. You see that baksa? It's a wooden baksa again. Oh my god. I so love such things. इसे क्या बोलते हैं? बट्टा बैठने का. Okay, another room. कमरे के अंदर कमरा, कमरे के अंदर कमरा और एक और कमरा. इसमें जंग लग गया. ओ आई थिंक वी शुड नॉट गो देयर बट यू कैन शो देम. ये मटके इतने सुंदर है ना. एक्चुअली दीज कैन यूज एज लाइक रियली नाइस डेकोरेटिव आइटम जो हम जाके बाजार से इतना महंगा महंगा एंटीक के नाम पे खरीदते हैं. तो अपने गांव में जाओ, छाटो भाई, कुछ मिल जाए तुम्हें भी. लॉक फर्स्ट, लॉक दिस. सॉरी जस्ट लॉक द डोर. पानी तो यहाँ से आता है और ये पानी तब से
आ रहा है जब से मम्मी छूटी थी, तो ये पानी ऐसे आया जा रहा है। पहाड़ में कुछ ऐसे ही होता है। आओ लेट्स गो टू बोर्डिंग नाउ। और यहाँ पे बहुत सारे पेड़ हैं, बहुत सारे पेड़ों में से एक पेड़ है आड़ू का पेड़, विच इज एप्रिकॉट। तो ये पके नहीं है अभी तक, वरना मैं नहीं खा जाती। वी आर योर गेस्ट, मैं शायद आपका ही बना हुआ घी खाया अभी थोड़ी टाइम पहले। इनके चारा काटने की मशीन, इफ यू गाइस डोंट नो, ये भी कोई कमरा होता होगा ना। To show you guys the new kitchen, but it's like the new kitchen, all right? So there's nothing to show as such. So yeah, that's all for this vlog. I hope you guys like it. If you do, make sure you give this video a big thumbs up, subscribe to my channel, press the bell icon next to the subscribe button so that you will be notified next time I upload a video. And yeah, that's all for today. I hope to see you until next time. Take care.